हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय चैनल। मैं हूं नीरज सिन्हा और आज मैं आपसे बात करने वाला हूं डीएसएसबी के फ़िलहाल जो टाइपिंग टेस्ट चल रहे हैं उसके बारे में। तो ये एग्ज़ाम मेरा लास्ट संडे को हुआ था 22 को। बट ये वीडियो मैं आज इसलिए डाल रहा हूं क्योंकि मुझे ऐसा फ़ील हुआ कि बच्चे अभी भी कंफ्यूज्ड है टाइपिंग टेस्ट कैसा आ रहा है, क्योंकि और भी बहुत सारे टाइपिंग टेस्ट अभी होने बाकी हैं डीएसएसबी के। इसलिए मैं ये वीडियो डाल रहा हूँ। मेरा जो भी एक्सपीरियंस रहा था मैं आपसे शेयर करूँगा। तो सबसे पहले शुरू करते हैं फ्रेंड्स। पहले मैं सजेशन दे दूं, आप लेट बिल्कुल भी ना हो, क्योंकि वहाँ पे चेकिंग बहुत स्ट्रिक्ट हो रही है। बहुत जगह चेकिंग हो रही है, कैमरे से वीडियो रिकॉर्डिंग हो रही है। तो आपको 1 या 2 मिनट भी लेट अलाउ नहीं करेंगे वो इतनी चेकिंग के बीच में। तो बाकी आप मेरा एडमिट कार्ड देख सकते हैं। वहाँ पे जाते ही सबसे पहले आपको ये थंब वगैरह बायोमेट्रिक साइन सिग्नेचर वगैरह करवाएंगे। आपको एक डिक्लेरेशन फॉर्म दिया जाएगा, वो फिल किया जाएगा। और फ्रेंड्स, मैं पहले ही बता दूं कि बहुत टाइम टेकिंग प्रोसेस है ये। करीब उन्होंने 10:30 का टाइम दे रखा है, बट 10:30 तक तो उन्होंने टाइम पूरा चेकिंग और बायोडाटा फिल्म बायोमेट्रिक यही सब करवाने में टाइम वेस्ट कर दिया पूरा। जो हमारी टाइपिंग हुई थी वो मेनली 10 मिनट की ही हुई थी। अब मैं टाइपिंग के बारे में सजेशन दे दूं आपको क्या, क्योंकि मेरा टाइपिंग तो बहुत अच्छा रहा है। रीज़न ये है कि मैंने जितना भी टाइपिंग मैटर मिला था मैंने कंप्लीट टाइप भी कर दिया। साथ साथ मेरे पास टाइम बच गया था, मैंने दोबारा से चेक भी कर लिया। करीब 4 या 5 मिस्टेक्स हुई थी, वो सारी मैंने करेक्ट भी कर ली उसमें। तो मेरी टाइपिंग तो निकल जाएगी, मुझे उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। आपको मैं सजेशन देना चाहता हूँ फ्रेंड्स कि टाइपिंग पहले बता दूँ टाइपिंग किस हिसाब से आएगी। तो टाइपिंग आप ये देख सकते हैं इंस्ट्रक्शन में जैसे लिखा हुआ है, तो आप 1 2 3 4 हटा दीजिए, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। बाकी आपको जैसा मिल रहा है टाइपिंग बिल्कुल वैसी ही थी। हर लाइन के बाद आपको कैरेक्टर मेंशन किया जाएगा। मेरे पेज में अराउंड 2036 कैरेक्टर्स थे टोटल। आपको मिनिमम 1750 टाइप करने हैं मिनिमम, लेकिन आपकी एक भी गलती नहीं होनी चाहिए। मिनिमम मैं इसलिए कह रहा हूँ, तो आप बेटर है कि अगर हो सके तो कंप्लीट टाइपिंग कर लें। हाँ, मिस्टेक ज़रूर चेक कर लें फ्रेंड्स। आप ये कन्फ्यूज़न रहती है कई बच्चों की हमारी पूरी टाइपिंग हो जाए तो मैं रिपीट करूं या चेक करूं। तो मैं बेटर सजेशन यही दूंगा कि आप कंप्लीट टाइपिंग करने के बाद एक बार चेक ज़रूर कर लें, बिकॉज़ टाइपिंग में मिस्टेक हो जाए तो उससे आपकी स्पीड कम हो जाती है। टाइपिंग मैटर की बात करूं तो कोई भी ऐसा डिफ़िकल्ट चीज़ें नहीं आई थी। अल्फ़ा न्यूमेरिक कैपिटल ABCD बहुत ज़्यादा नहीं थे, वो स्टार्टिंग वर्ड बस कैपिटल होते थे। और स्पेशल मार्क्स की बात करूं तो बस 3 एक्सक्लेमेशन मार्क्स आए हुए थे फ्रेंड्स। उसके अलावा ना क्वेश्चन मार्क, ना 1 2 3 4, ना 1970 समथिंग, कुछ भी नहीं आया हुआ था। कोई स्पेशल मार्क नहीं था, गिन के बस 3 एक्सक्लेमेशन मार्क थे। वो जो एक्सक्लेमेशन मार्क फ्रेंड्स वही जो ओह वाओ वगैरह के बाद जो उन लाइनों में लगाते हैं। अगर आपको कन्फ्यूज़न हो तो एक बार आप देख सकते हैं। और बाकी इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है फ्रेंड्स। अगर आपकी टाइपिंग अभी भी 2 4 दिन बाकी है, आप थोड़ी प्रैक्टिस घर पे कर ले तो टाइपिंग में कोई इशू नहीं रहेगा। टाइपिंग आराम से हो जाएगी, आपको उसमें टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। 10 मिनट का टाइम दिया जाता है। वो नोटपैड पे टाइपिंग करवाते हैं। नोटपैड में आपको पहले मेंशन करवा दी जाएगा अपना नाम वगैरह, DOB, डेट ऑफ एग्ज़ाम, फादर्स नेम वगैरह फिल करवा दिया जाता है। उसके बाद टाइपिंग शुरू की जाती है। 10 मिनट का टाइम सेट करते हैं, वो टाइमर लेके रहता है इन्विजिलेटर जो भी हो। और बस 10 मिनट में आपको ये टाइपिंग ख़त्म करनी होती है। तो टेंशन ना ले, अपना टाइपिंग टेस्ट अच्छे से दें। और आप लोगों के लिए जिनका आगे आने वाला टेस्ट है उनको ऑल द बेस्ट। थैंक्स फॉर वॉचिंग। वीडियो को सब्सक्राइब करना ना भूलें, लाइक करना